निराशावाद का चक्कर, द सिडक्शन ऑफ पेसिमिज्म। ऑप्टिमिज्म, आशावाद, सुनते ही सेल्स पिच जैसा लगता है। पेसिमिज्म, निराशावाद, सुनते ही लगता है कोई तेरा भला सोच रहा है। जैसा हिस्टोरियन डियड्रे मैक्लोस्की ने बोला था, क्यों है ये मुझे कभी समझ नहीं आया, लेकिन लोग ये सुनना ज्यादा पसंद करते हैं कि दुनिया बर्बाद होने वाली है। असल में लंबी दौड़ में ज्यादातर लोगों के लिए ऑप्टिमिज्म ही बेस्ट बेट है, क्योंकि दुनिया ज्यादातर टाइम लोगों के लिए बेहतर ही होती जाती है। लेकिन दिल में पेसिमिज्म की जगह ही अलग है। निराशावाद सिर्फ आम नहीं है, ये ज्यादा स्मार्ट भी सुनाई देता है। इसमें एक इंटेलेक्चुअल खिंचाव है, और इसे लोगों का ध्यान ऑप्टिमिज्म से कहीं ज़्यादा मिलता है, क्योंकि ऑप्टिमिज्म को अक्सर ऐसे देखा जाता है जैसे तू रिस्क को इग्नोर कर रहा है। ऑप्टिमिज्म असल में है क्या? रियल ऑप्टिमिस्ट ये नहीं मानते कि सब कुछ बढ़िया ही बढ़िया होगा। वो कॉम्प्लेसेंसी, सुस्ती नो है। ऑप्टिमिज्म का मतलब है लंबे समय में अच्छे रिजल्ट आने के चांस तेरे फेवर में है। बीच बीच में झटके लगेंगे, गिरेगा, संभलेगा, पर नेट नेट फायदा होगा। सीधी सोच ये है कि दुनिया में ज़्यादातर लोग सुबह उठकर चीज़ें थोड़ा और बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, न कि गड़बड़ा करने के लिए उठते हैं। गारंटी तो कुछ नहीं, पर फिर भी ये ज़्यादातर लोगों के लिए ज़्यादातर टाइम सबसे रीजनेबल बेट है। जैसे स्टैटिस्टिशियन हंस रोसलिंग ने बोला था, मैं ऑप्टिमिस्ट नहीं हूँ, मैं पॉसिबिलिस्ट हूँ भाई, और वो भी बहुत सीरियस वाला। अब आते हैं इसके इंटरेस्टिंग भाई पर, पेसिमिज्म। 29 दिसंबर 2008 इकोनॉमी के हिसाब से मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे बुरा साल खत्म होने को था। ग्लोबल स्टॉक मार्केट क्रैश, बैंकिंग सिस्टम आईसीयू में, बेरोजगारी आसमान छू रही थी। ऐसे टाइम पे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक आर्टिकल निकाला जिसमें लिखा था, अभी तूने कुछ देखा ही नहीं है। वो कहानी थी रशियन प्रोफेसर इगोर पानरिन की, जिनकी इकोनॉमी वाली थ्योरीज साइंस फिक्शन जैसी लगती थी। उन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि 2010 तक अमेरिका 6 टुकड़ों में बंट जाएगा, अलास्का फिर से रूस में चला जाएगा, कैलिफोर्निया बन जाएगा, कैलिफोर्नियन रिपब्लिक और चाइना के इन्फ्लुएंस में आ जाएगा, टेक्सास रिपब्लिक बनकर मेक्सिको से जुड़ जाएगा, वॉशिंगटन डीसी और न्यूयॉर्क यूरोपियन यूनियन में एडजस्ट हो जाएंगे, हवाई जापान या चाइना का प्रोटेक्टोरेट होगा, और अलास्का रूस में मिल जाएगा। और ये सब दुनिया के सबसे बड़े फाइनेंशियल न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर छपा था। दिक्कत कहाँ है? पेसिमिस्टिक स्टोरीज हमेशा सीरियसली ली जाती हैं, लेकिन अगर कोई उसी लेवल का ऑप्टिमिस्टिक प्रेडिक्शन कर दे तो लोग सीधा हंस देंगे। 1940 का जापान देख ले। वर्ल्ड वॉर टू के बाद जापान का हाल खस्ता था। इकॉनमी, इंडस्ट्री, सोसाइटी सब ध्वस्त। 1946 में तो हाल ये था कि लोगों को दिन का खाना मुश्किल से 800 कैलोरी मिलता था। ओ, अब सोच, अगर उस टाइम कोई जापानी प्रोफेसर आर्टिकल लिख देता, दोस्तों हिम्मत रखो, एक जनरेशन में हमारी इकोनॉमी 15 गुना बढ़ेगी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी डबल हो जाएगी, बेरोजगारी 6% से ऊपर कभी नहीं जाएगी, हम इलेक्ट्रॉनिक्स और मैनेजमेंट में दुनिया के लीडर बनेंगे, और इतना पैसा होगा कि अमेरिका की बेशकीमती प्रॉपर्टी खरीद लेंगे। लोग उसे पागल खाने भेज देते, लेकिन असल में यही हुआ जापान के साथ। यानी ऑप्टिमिज्म का प्रेडिक्शन हमेशा नॉनसेंस लगता है, लेकिन डूम की भविष्यवाणी स्मार्ट लगती है। हम्म क्यों? क्योंकि अगर कोई बोले सब अच्छा होगा, लोग नजरअंदाज कर देंगे। अगर कोई बोले तू खतरे में है, तू कान खड़ा करके पूरी बात सुनेगा। अगर कोई समझदार इंसान बोले ये स्टॉक 10 गुना होने वाला है, लगेगा झोलमार है। लेकिन अगर कोई झोलमार बोले ये स्टॉक फ्रॉड है, धड़ाम होने वाला है, तू बैठ के उसकी हर बात सुनेगा। मीडिया और पेसिमिज्म का चस्का, रिसेशन आने वाला है बोलेगा, न्यूज़पेपर बुला लेगा। ग्रोथ एवरेज रहेगी बोलेगा, किसी को फर्क नहीं। ग्रेट डिप्रेशन आ रहा है बोलेगा, तू टीवी पे आ जाएगा। लेकिन अगर बोले मार्केट में अभी और दम है, लोग कहेंगे तू सेल्समैन है या रिस्क देख नहीं रहा। इसीलिए इन्वेस्टिंग न्यूज़लेटर वाले सालों से डूम वाली बातें बेचते हैं, जबकि पिछले 100 सालों में मार्केट 17,000 गुना ऊपर गया है, डिविडेंड समेत।
बात फाइनेंस से भी आगे जाती है। लेखक मैट रिडले लिखते हैं, पेसिमिज्म की आवाज हमेशा ऑप्टिमिज्म की धुन दबा देती है। अगर बोले दुनिया सुधर रही है, लोग तुझे भोला समझेंगे। अगर बोले दुनिया और सुधरेगी तो पागल समझेंगे। लेकिन अगर बोले बर्बादी आने वाली है तो अवार्ड मिल जाएंगे। हंस रोसलिंग भी बोले थे, ज्यादातर लोग सोचते हैं दुनिया असलियत से कहीं ज्यादा खतरनाक और निराशाजनक है। असलियत ये है कि एक लाइफ टाइम में इंसान ने इकोनॉमी, मेडिकल, टेक्नोलॉजी, सोशल इक्वालिटी सब में ज़बरदस्त प्रोग्रेस की है। पर फिर भी ऑप्टिमिज्म को कम तवज्जो मिलती है। पैसे वाला पेसिमिज्म इतना आसान क्यों है? क्योंकि पैसा हर जगह है। पैसे में कोई गड़बड़ हुई तो सबको लगेगा, सबकी अटेंशन खींच लेगा। जैसे वेदर को ले, फ्लोरिडा में हरिकेन आ जाए तो 92% अमेरिकियों को डायरेक्ट फर्क ही नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर रिसेशन आ गया तो हर किसी पे असर पड़ेगा, तेरे पे भी। इसलिए सबका ध्यान जाता है। स्टॉक मार्केट की कहानी। अमेरिका में आधे से ज़्यादा घरों में लोग डायरेक्ट स्टॉक रखते हैं, और जिनके पास नहीं भी है उनको भी मीडिया इतना हाइप कराता है कि डाउ जोन्स की मूवमेंट ऐसे देखते हैं जैसे अपनी किस्मत का हाल। स्टॉक 1% ऊपर गया, इवनिंग न्यूज़ में छोटी सी लाइन। स्टॉक 1% नीचे गया, हेडलाइन लाल खून से लिखी जाती है। ऊपर जाने पर कोई सवाल नहीं, अरे मार्केट तो ऊपर जाने के लिए ही बना है ना। लेकिन नीचे गिरा, ढेर सारे सवाल। इकॉनमी स्लो हो रही है क्या? फेड ने गड़बड़ कर दी क्या? पॉलिटिशियन बेवकूफ़ी कर रहे हैं क्या? अभी और बुरा होना बाकी है क्या? गिरावट का स्टोरी टेलिंग आसान है, और उसी स्टोरी पे लोग नेक्स्ट मूवमेंट गेस करने लगते हैं। अभी और गिरेगा। हेल्थ वर्सेस मनी, दो चीजें तेरी लाइफ पे असर डालेंगी चाहे तू चाहे या नहीं। हेल्थ, पैसा। हेल्थ प्रॉब्लम्स पर्सनल होती हैं, लेकिन पैसे वाली प्रॉब्लम्स सिस्टमेटिक होती हैं। किसी एक का फैसला बाकी सबको हिला सकता है। इसीलिए पैसा रिस्क हमेशा हाईलाइट में आता है। इकोनॉमिक्स का लॉ नियम, आयरन लॉ। अत्यधिक अच्छा और अत्यधिक बुरा कभी लंबे टाइम तक नहीं रहता। सप्लाई डिमांड ऐसे एडजस्ट करते हैं जो पहले से प्रेडिक्ट करना मुश्किल है। देख 2008 में ही क्या हुआ। ऑयल 2001 में $20 प्रति बैरल था, 2008 में $138 पहुंच गया। अब $138 पे ड्रिलिंग, मतलब सोना निकालना। जो ऑनियल रिजर्व $20 पे निकालना घाटे का सौदा था। स्वामी क्यों भाई जी, कटे कैकी सू में $138 पे लाइफ टाइम का बेस्ट डील बन गया। इससे फ्रैकिंग और हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग जैसी नई टेक्नोलॉजीज आ गईं। डैनियल यर्गिन ने लिखा, यूएस के 66% ऑनियल रिजर्व्स टेक्नोलॉजी इंप्रूव होने से रीएस्टिमेट हुए हैं, न कि पहली बार डिस्कवरी से। 2008 में अमेरिका 5 मिलियन बैरल प्रतिदिन निकाल रहा था, 2019 तक ये 13 मिलियन बैरल प्रतिदिन हो गया। आज दुनिया 100 मिलियन बैरल प्रतिदिन निकाल रही है, ब्राउन की सोच से 20% ऊपर। असली फर्क, 2008 का पेसिमिस्ट कहेगा सब बर्बाद, रियलिस्ट समझेगा नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन। बुरा हमेशा बुरा ही रहेगा, ये सोचना बहुत आसान है, लेकिन दुनिया ऐसे नहीं चलती। प्रॉब्लम्स खुद अपने सॉल्यूशन को जन्म देते हैं। इकोनॉमिक हिस्ट्री का यही प्लॉट है। लेकिन पेसिमिस्ट इसे भूल जाते हैं और सीधी लाइन खींचकर प्रिडिक्शन करते हैं। प्रोग्रेस धीरे धीरे, बर्बादी झटपट। तीसरी चीज ये है कि प्रोग्रेस इतनी धीरे होती है कि दिखती ही नहीं, पर झटके इतने तेज आते हैं कि इग्नोर ही नहीं कर सकता। रातों रात ट्रेजेडी तो बहुत है, पर रातों रात मिरेकल बहुत कम। 5 जनवरी 1988 डिट्रॉइट फ्री प्रेस ने छापा, "अ, आदमी कभी परिंदा बन के उड़ नहीं सकता, एयरप्लेन बनाना इम्पॉसिबल है।" उन्होंने बोला, एक फ्लाइंग मशीन का वेट फ्यूल और इंजीनियर समेत कम से कम 300 से 400 पाउंड होगा, लेकिन नेचर में 50 पाउंड से ऊपर कोई जानवर उड़ ही नहीं सकता। मतलब नेचर ने लिमिट सेट कर दी है। 6 महीने बाद ऑरविल राइट ने स्कूल छोड़ा और अपने भाई विल्बर के साथ बैकयार्ड शेड में प्रिंटिंग प्रेस बनाने का जुगाड़ करने लगा। यहीं से भाइयों की जुगलबंदी शुरू हुई, और
पहली इन्वेंशन बनी। अब सोच, अगर 20वीं सेंचुरी की सबसे बड़ी इन्वेंशन की लिस्ट बनेगी तो एयरप्लेन टॉप 5 तो होगा ही, शायद नंबर 1। इसने वर्ल्ड वॉर शुरू भी कराई, खत्म भी कराई, दुनिया को जोड़ दिया, शहर से गांव, देश से समंदर के पार। ट्विस्ट क्या है? राइट ब्रदर्स ने जब उड़ान भर ली, किसी ने नोटिस ही नहीं किया, किसी को परवाह ही नहीं थी। फ्रेडरिक लुइस एलन ने अपनी 1952 की किताब में लिखा, सालों तक पब्लिक को समझ ही नहीं आया कि राइट क्या कर रहे हैं। लोग इतने यकीन में थे कि उड़ना इम्पॉसिबल है कि जिन्होंने उन्हें डेटन ओहायो में उड़ते देखा, उन्होंने समझा कोई मैजिक ट्रिक है। 1908 तक, पहली उड़ान के 4.5 साल बाद, सीरियस रिपोर्टर्स भेजे गए और तब जाकर दुनिया जागी कि इंसान सच में उड़ सकता है। और फिर भी जब लोग मान गए कि विमान रियल है, तो भी सालों तक उसकी ताकत अंडर एस्टिमेट की। पहले सोचा मिलिट्री हथियार है, फिर बोला अमीरों का खिलौना है, फिर बोला थोड़ा बहुत पैसेंजर ढोने का काम आ सकता है। 1909 में वॉशिंगटन पोस्ट ने लिखा, कमर्शियल कार्गो एयरप्लेन जैसी चीज कभी नहीं होगी, माल ढुलाई हमेशा धरती पे ही होगी। 5 महीने बाद पहला कार्गो प्लेन उड़ गया। हा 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 हा। असली फर्क ग्रोथ कंपाउंडिंग से आती है, टाइम लगता है। डिस्ट्रक्शन सिंगल पॉइंट फेलियर से आती है, सेकंड्स में होती है। यही कारण है कि पेसिमिज्म की कहानियां हमेशा फ्रेश और हॉट लगती हैं। ऑप्टिमिज्म वाली कहानियों को टाइमलाइन चाहिए, सालों, दशकों, कभी कभी सदियों की, और लोग उतनी मेहनत करके हिस्ट्री नहीं जोड़ते। एग्जाम्पल, मेडिसिन। 1 साल देखेगा तो कुछ खास नहीं लगेगा, 10 साल देखेगा तो भी मामूली लगेगा, लेकिन 50 साल देखेगा दिमाग उड़ जाएगा। 1965 से हार्ट डिजीज की डेथ रेट 70% गिर गई है। मतलब हर साल लगभग 5 लाख अमेरिकियों की जान बचती है। पूरा अटलांटा शहर हर साल बच रहा है। लेकिन क्योंकि ये धीरे धीरे हुआ, लोग नोटिस नहीं करते। पर अचानक किसी टेरर अटैक, प्लेन क्रैश या नेचुरल डिजास्टर हो जाए, सबकी नजर वहीं। यही चीज बिजनेस और मार्केट में है। बिजनेस में किसी प्रोडक्ट या कंपनी का असली असर समझने में साल लग जाते हैं, पर फेल होना रातों रात हो सकता है। स्टॉक मार्केट में 6 महीने का 40% गिरना तो इन्वेस्टिगेशन बुला लेगा, लेकिन 6 साल का 140% गेन लोग इग्नोर कर देंगे। करियर में रेप्यूटेशन बनाने में पूरी लाइफ लगती है और एक ईमेल सब बर्बाद कर देता है। यानी पेसिमिज्म का छोटा सा डंक लोगों को तुरंत चुभता है, लेकिन ऑप्टिमिज्म का बड़ा खिंचाव अक्सर छुपा रह जाता है। स्टीफन हॉकिंग की सीख। 2004 में न्यूयॉर्क टाइम्स ने स्टीफन हॉकिंग से इंटरव्यू लिया। वो साइंटिस्ट जो 21 साल की उम्र में मोटर न्यूरॉन डिजीज से पैरालाइज हो गए और बोल भी नहीं सकते थे। इंटरव्यूअर ने पूछा, तुम हमेशा इतने खुश मिजाज रहते हो? हॉकिंग ने जवाब दिया, मेरी एक्सपेक्टेशंस 21 साल में ही जीरो हो गई थी। उसके बाद जो कुछ मिला सब बोनस है। पेसिमिज्म क्यों सेडक्टिव है? क्योंकि अगर तू एक्सपेक्ट कर कि सब बढ़िया होगा और हुआ भी, तो लगेगा ठीक है, नॉर्मल है। लेकिन अगर तू एक्सपेक्ट करे कि सब बुरा होगा और उतना बुरा नहीं हुआ, तो सरप्राइज गिफ्ट जैसा लगेगा। यानी पेसिमिज्म से खुश होने के चांस बढ़ जाते हैं। और यही आयरनी है कि यही सोच खुद में ऑप्टिमिज्म की वजह बन सकती है। अब अगला हिस्सा है एक स्टोरीज के बारे में।